हेलो हेलो, एसीपी प्रद्युमन है। हाँ मालिक। किरिश का सुनने का गाना। अरे मालिक वो थोड़ा सा गलती हो गई। ये क्या बक रहे हो माधव? मेरे को रूल्स पता है, इसीलिए आप अभी मेरे को रूल समझाने मत बैठना। अच्छा, इधर मुँह देख के बात कर भाई। हो जनाब ना करे जनाब, ना करे जनाब। कौन है तू? मैं बाबा टिल्लू। ये बुड्ढा मेरे बीच में बहुत बोलता है। शाबाश बेटा। जलवा है हमारा।